जी गाइज, हम लोग आ गए इस ब्लॉग में और ये ब्लॉग मेरा दूसरा ब्लॉग है। पहला ब्लॉग मेरा एक और था, वो आप लोग देख सकते हैं मेरे चैनल पे होगा। और ये ब्लॉग कुछ स्पेशल होने वाला है। हम लोग कहीं घूमने नहीं जा रहे हैं, हम लोग जा रहे हैं एक पीसी खरीदने, जो कि गेमिंग पीसी और 4K एडिटिंग पीसी होने वाला है। हम लोग जा रहे हैं कोलकाता और अभी हम लोग जसीडी में। स्टेशन काफ़ी खूबसूरत है जसीडी का और यहाँ से हम लोग कोलकाता जाने वाले हैं। अभी हमारा 5 बजे का ट्रेन है, तो हम लोग यहाँ से ट्रेन पकड़ेंगे और कोलकाता जाएंगे। कोलकाता में सारा शॉपिंग करेंगे पीसी विल्ड का, तो आपको दिखाते हैं। ट्रेन आने वाली है और इधर से ट्रेन आने वाली है प्लेटफॉर्म नंबर 2 पे। तो अभी ट्रेन आएगी, उसके बाद हम लोग चलेंगे कोलकाता। जसीडी से कोलकाता है और पीछे हमारे साथ प्रेमचंद है, जो कि PND एकेडमी के मालिक है, आप लोग देख सकते हो। और इन्हीं का पीसी हम लोग लेने जा रहे हैं। 2 परोठा है जो कि बहुत बड़ा है, इसको खा के हम तृप्त हो जाएंगे 2 गो से। और एक मिठाई है, अब पनीर के नाम पर 2 गो पनीर गिन के दिया है। और सब्जी ठीक है, दाल भी ठीक है, चावल ठीक है। पनीर के साथ नाइंसाफी कर दिया, 2 गो पनीर गिन के दिया है। अब टेस्ट क्या ही बताए कैसा लगेगा, खाने के बाद चम्मच भी नहीं दिया है। कोलकाता और पीछे है हावड़ा रेलवे स्टेशन और हम लोग हैं हावड़ा ब्रिज के आसपास। तो देखते तो पीछे हावड़ा ब्रिज है और काफ़ी खूबसूरत है हावड़ा ब्रिज। अभी हम लोग इस पर चल के पार करेंगे। और ट्रेन हमारा सवेरे ही आ गया था और यहाँ काफ़ी बहुत ठंडा जो है बहुत कम है और हमारे तरफ बहुत ज़्यादा ठंड लग रहा था, लेकिन यहाँ पे मुझे लगा बहुत ठंड लगेगा, लेकिन यहाँ पे ठंड बिल्कुल भी नहीं है। तो आराम से मैं इजीली यहाँ पे घूम पा रहा हूँ। लग रहा है दिल गार्डन हो रहा है, बहुत मजा आ रहा है यहाँ पे। मुझे लगा था ठंड में हालत खराब हो जाएगी, लेकिन यहाँ पे ठंड नहीं है। चलिए हावड़ा ब्रिज का आपको नज़ारा दिखाते हैं। तो अभी हम लोग हावड़ा ब्रिज पे हैं और भाई साहब हावड़ा ब्रिज क्या हिल रहा है, लगता है ऐसे गिर जाएगा हावड़ा ब्रिज टूट के। मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है, बहुत हिल रहा है बहुत ज़्यादा। और ऐसे मैं बहुत बार आ चुका हूँ, लेकिन हावड़ा ब्रिज में बहुत कभी बार चढ़ा हूँ, लेकिन अभी मैं चढ़ के थोड़ा देर रुका हुआ हूँ, तो पता चल रहा है कि भाई कितना ज़्यादा हिल रहा है हावड़ा ब्रिज। अब बहुत ज़्यादा हिल रहा है, ऐसा लगता है गिर जाएगा और काफ़ी डर भी लग रहा है। तो अभी हमारे साथ है प्रेमचंद भाई और ये अपने दोस्त से बात कर रहे हैं। और हम लोग जा रहे हैं अभी कंप्यूटर मार्केट, जो कि चांदनी चौक में है, मदन इंस्टीट्यूट के पास। तो वहाँ पे कैलोरियन कंप्यूटर है और बहुत सारे कंप्यूटर है, तो वहाँ सब हम जाएंगे और एक एक चीज़ पता करेंगे किसके पास क्या रेट है। तो अभी हम लोग जा रहे हैं, पहले मेट्रो पकड़ेंगे जो कि MG रोड में है। मेट्रो पकड़ के उसको चांदनी चौक उतरेंगे। चांदनी चौक उतर के वहाँ पर हम लोग जाएंगे दुकान पे, जो कि 10 बजे खुलेगा। और हम लोग काफ़ी सवेरे आ गए, अभी जा रहे हैं हम लोग MG रोड, वहाँ से चांदनी चौक के लिए निकलेंगे। ठीक है। सवेरे से बहुत सारे कंप्यूटर दुकान गए और फाइनली हमें कैलोरियन कंप्यूटर में अपना मतलब बेस्ट पीसी का मतलब प्राइस वगैरह सब कुछ सही मिल गया। और पीछे देख सकते हैं कैलोरियन कंप्यूटर है और यहाँ हम लोग कंप्यूटर अपना बिल्ड कराने वाले हैं। आपको जाते हैं अंदर और दिखाते हैं हम लोगों ने क्या क्या लिया है और उसको बिल्ड कराने का सारा कुछ दिखाऊंगा, कैसे कैसे क्या क्या लगने वाला है, क्या क्या हमने लिया, कितना प्राइस पड़ा, सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में। तो जल्दी से चलते हैं अंदर और दिखाते हैं आपको आएगा। ये है कैलोरियन कंप्यूटर, जो कि मदन इंस्टीट्यूट में पड़ता है चांदनी चौक में, और हम लोग जा रहे हैं इसके अंदर। हम लोगों का ये वाला CPU है कैबिनेट, काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पे भी 3 RGB फैन लगेगा, जो कि लिक्विड कूलिंग के साथ आएगा। और ये वाली सारे को हम लोग ऊपर लगाने वाले हैं और अभी है इसके अंदर लगेगा सारा कुछ सिस्टम। तो एक एक करके दिखाते जाते हैं आपको जो जो लगने वाला। तो ये है हमारा PC और ये हमारा कैबिनेट। और देख सकते हो हम लोगों ने आसूस का टफ गेमिंग लिया है, जो कि ग्राफिक्स कार्ड है 3070 Ti। और यहाँ पे लिक्विड कूलिंग है हमारा, जो कि है कूलर मास्टर का। और यहाँ पे है SMPS, जो कि 800 वाट का गोल्ड है। और ये है गीगाबाइट का मदरबोर्ड, जो कि X570S गेमिंग X एडिशन है। और
ये है प्रोसेसर Ryzen 9 का, जो कि देख सकते हो यहाँ पे 5900X है। और यहाँ पे है हमारा XPG का, ये 16 GB का 2 स्टिक हम लोगों ने लिया है, जो कि ये देख सकते हो यहाँ पे दो इसमें है। और ये है हमारा एक SSD है, जो कि देख सकते हो 1 TB का है, वो भी XPG का है। तो ये हमारा पूरा कंपोनेंट है, इसको हम लोग अभी फिट करेंगे जाके। उसके बाद आगे का आपको लोग PC को बिल्ड कराने के लिए जा रहे हैं अंधेरी गुफाओं में, और अंदर जाके हम लोग PC को बिल्ड कराएंगे। और ये यहाँ पे है कैलोरियन कंप्यूटर का सर्विस सेंटर, जहाँ पे PC बिल्ड होता है। तो हम लोग आगे जा रहे हैं। यहीं पे होगा क्या? तो मैं है ये देख सकते हो, और एक यहाँ भी झोला है भरा हुआ है, 2 झोला। और ये सबको PC को बिल्ड किया जाएगा। ये है मदरबोर्ड। इसमें क्या क्या था, केबल सफल रहता है, साटा केबल दिया रहता है, साटा जो एक्स्ट्रा रह गया ना, वो तो बाद में जब साटा लगाएंगे तो काम आएगा। तब जाएगा। तो हार्ड डिस्क जब ले गए तब वो साटा केबल होता है, वो लगाने के लिए होता है। इस तो जो SSD वो डायरेक्ट मदरबोर्ड में फिट हो जाएगा, दिखेगा भी नहीं कहाँ गया। ये है मदरबोर्ड। ये है प्रोसेसर, अब लगेगा प्रोसेसर। वो बॉक्स खाली दिया रहता है, उसमें कुछ नहीं। उसमें कुछ नहीं है। हमको लगा फैन आएगा क्या उसमें? नहीं, फैन इससे नहीं आता है। 5900X दिया आपने? हाँ, क्या काम करेंगे? इसमें 4K एडिटिंग होगा, गेमिंग होगा, तब सही है, तब सही है, एकदम सही है। और ग्राफिक्स कार्ड भी 30 Ti लिए हैं, 3070 Ti। सही है एकदम। एक 570 से बढ़िया कोई है ही नहीं मतलब। इससे भी हैवी ले रहे थे, औरस का इलाइट ले रहे थे, लेकिन बजट ज़्यादा भाग गया। बजट थोड़ा तो इसीलिए जाएगा आपका। आप अच्छे लिए हो, कोई दिक्कत नहीं है। रैम थोड़ा बाद में बढ़ा लीजिएगा। 32 दे रहे हैं तो इसमें 32 है, हाँ, 16 GB एक्स्ट्रा है ना। नहीं तब तो ठीक, तब सही है ना? 32 सही है। मेरे को 16 लगा ना यहाँ, तो मैं बाकी का ये देखा 16x2 है। हमको लगा 8x2 है इसमें। हाँ, अभी और मन कहेगा 16 2 और लगा लेंगे। हाँ, 64 हो जाएगा। ये है रैम, अब कुछ लगेगा रैम भी अच्छा है। हाँ, रैम बहुत बढ़िया रैम है। ये जब जलेगा तो बहुत खूबसूरत लगेगा। चलिए रखिए आपका हाथ में मोड़ो। ये लग गया हमारा रैम। ये हमारा SMPS अनबॉक्स हो रहा है। आपका ये वाला प्लग इसी में रहेगा, ठीक है? हाँ, उसमें डाल दीजिए, घर में जाकर चेक करेंगे फिलहाल तो। चेक करने के लिए है अपने पास। ठीक है तो
ये अनबॉक्सिंग हो रहा है हमारा ग्राफिक्स कार्ड RTX 3070 Ti। BLA 3070 Ti है। तो हम लोग गोड्डा रेलवे स्टेशन आ गए हैं कोलकाता से, और हम लोग जा रहे हैं रूम पे, और हमारा पीसी उधर रखा हुआ है और देख सकते हो वहाँ पे। और दोस्तों यहाँ पे गोड्डा रेलवे स्टेशन है, हम लोग जाएंगे अब रूम पे और इसको बिल्ड को जो दिखाएंगे आप लोग को। वहाँ पे आप लोग को नहीं दिखा पाए थे क्योंकि वहाँ पे बहुत ज़्यादा मतलब लेट हो रहा था, इसलिए आपको नहीं दिखा पाए फाइनल कैसा बना। लेकिन अब हम लोग जब रूम पे जाएंगे उसको सेटअप करेंगे तो आपको दिखाएंगे कैसा लग रहा है। तो वीडियो पे बने रहें, और हम लोग जा रहे हैं रूम पे, और रूम पे जाकर आपको पूरा अनबॉक्सिंग करके सारा कुछ दिखाएंगे कैसा है। हम लोग का पीसी बिल्ड हो गया और हम लोग यहाँ पे लगा दिए, आपको दिखाते हैं लुक कैसा लग रहा है, आप लोग देख के बताना। हमारा पीसी बिल्ड होने के बाद कुछ ऐसा दिख रहा है, देख सकते हो बहुत काफ़ी खूबसूरत दिख रहा है। आगे 3 फैन लगा हुआ है और अंदर में भी देख सकते हो ऊपर भी 2 फैन है, और इधर देख सकते हो रैम वगैरह लाइट कर रहा है। और यहाँ पे देख सकते हो ग्राफिक्स कार्ड वगैरह है RTX GeForce है, जो कि टफ गेमिंग का है आसूस का, और काफ़ी खूबसूरत लग रहा है देखने में। और दोस्तों ये हमारा मॉनिटर है जो 27 इंच का है, 4K मॉनिटर ये भी है, और ये सस्ता वाला एक माउस है। और बस यही है हमारा पीसी, बहुत अच्छा लग रहा है। इधर से भी आप लोग देख सकते हो लुक, वाइट एंड ब्लैक का कॉम्बिनेशन के साथ हम लोगों ने इसको बिल्ड किया है। तो देख सकते हो काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, और इसका स्पेसिफिकेशन मैं आपको बता चुका हूँ। और प्राइस हमें इसका करीब 1,80,000 के आसपास पड़ गया पूरा सेटअप को लेके, ये मॉनिटर और CPU को लेके सारा कुछ लेके, और सारा कुछ मैंने आपको बताया। तो गाइस बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय एंड जय हिंद।